परिवर्तन पॅनलला प्रचंड मताने विजयी करण्याचे परिवर्तन पॅनलच्या उमेदवारांचे मतदारांना आव्हान नांदेड वाघाळा शहर महानगरपालिका कर्मचारी सहकारी पतसंस्था मर्यादित नांदेड निवडणुकी दिनांक तेरा एप्रिल दोन हजार पंचवीस वार रविवार रोजी नांदेड शहरातील वजीराबाद परिसरातील गांधी पुतळा पाडण्याच्या टाकीजवळ महानगरपालिकेच्या शाळा क्रमांक एक मध्ये सकाळी आठ ते दुपारी चार या वेळेमध्ये ही निवडणूक होत असून परिवर्तन पॅनलचे उमेदवार हे या निवडणुकीच्या रिंगणामध्ये असून परिवर्तन या पॅनलमधील उमेदवारांची निशाणी शिट्टी ही असून सर्व सभासदांचे व पतसंस्थेचे आर्थिक विकास हेच आमचे उद्दिष्ट तसेच कर्मचाऱ्यांचा विकास हा अजेंडा घेऊन परिवर्तन पॅनल या निवडणुकीच्या मैदानात उतरले असून जास्तीत जास्त मतदारांनी शेट्टी या निशाणीसमोरील बटन दाबून परिवर्तन पॅनलच्या सर्वच्या सर्व उमेदवारांना घर घोस विजय विजयी करना परिवर्तन पैनल प्रमुख विलास चांडोजी गजबारे सैयदीफ अली आरिफ अली दत्ता नरसिंह कल्याणकर लक्ष्मण जिया उल्ला खान रहीम खान नंदकुमार माधवराव दंगड़े निनेश बालाजी शाटलवार तड़वी वसीम हुसैन उचोलवार कौशल्या लिंगरा बालाजी हरिदास राखेवार ओलेला चंद्रमोली राजैया हफीज हमीद उल्ला खान मोहम्मद साबेर मोहम्मद हसन या उमेदवारांनी या निवडणुकीमध्ये परिवर्तन पॅनलच्या उमेदवारांना भरघोस मतांनी निवडून देण्याचे आव्हान परिवर्तन पॅनलच्या उमेदवारांच्या वतीने मतदारांना हे आवाहन करण्यात आले आहे मी सय्यद तुळशीपली आर्यफली कार्यरत उपाध्यक्ष महानगरपालिका कर्मचारी संस्थाचा उपाध्यक्ष इलेक्शन डिक्लेअर वगैरे हो आहे तो तेरह तारीख को इलेक्शन की डेट है और उसमें मेरी मेरे पैनल की तरफ पैनल प्रमुख हूँ मैं और मैंने जो अपना एक पैनल तैयार किया हुआ है बारह लोगों का उसमें बहुत से लोग हमारे कर्मचारी ड्राइवर कल्याणकर साबिर सर ऐसे बारह कर्मचारी को हमने टीम तैयार करके पैनल तैयार किया हुआ है उसमें जो है तो हमारा मेन उद्देश्य है कि हमारे कर्मचारी को किसी भी हाल में उसको कर्मचारी को फ़ायदा होना सोसाइटी बढ़ा के हमको उससे नहीं परिवर्तन पैनल तो इसलिए परिवर्तन के सोसाइटी बढ़ा के सोसाइटी तो बढ़ाना ही बढ़ाना है मगर उसमें हमारे कर्मचारियों का साथ कर्मचारियों का फायदा होना बहुत जरूरी है जैसा अब हम अभी फिलवक जो है तो दस टक्के ब्याज से हम जो है तो इससे लोन देते हैं तो हम आने के बाद उसको आठ टक्के से देंगे और वह तो हमारी सोसाइटी अभी आ, फुल्ली कंप्रोमाइज करने का हमारे पास प्रोग्राम है हमारे कर्मचारी को कोई अध्यक्ष उपाध्यक्ष या सचिव के पास जाके हाथ पैर पड़ने की जरूरत नहीं है ऑनलाइन पद्धति पे सब जो है पारदर्शक रहेंगी और ऑनलाइन पद्धति से आपको अप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद लोन ऑनलाइन आपके खाते में ट्रांसफर होंगे उसमें चेक लिखना नहीं कुछ नहीं क्या नहीं जैसे हमारे पगार जाती है वैसे जो है तो चेक करेंगे इससे हमारे कर्मचारी का टाइम भी बचेगा कर्मचारी को सोसाइटी को चक्रा मारने के भी नहीं रहेंगे चाहे वो अधिकारी रहो पुरुष मजदूर रहो या स्त्री हो उनको आने जाने का खर्च भी बचेगा और आने जाने का ये भी रहेगा हमारे कर्म सोसाइटी में अभी तक जो है तो दो सौ के बॉन्ड हम जो है तो गारंटी के लिए लेते थे वो दो सौ के बॉन्ड भी नहीं ले जाएगा और हमारे कर्मचारी को जो है तो अभी कोई मैयत कर्मचारी है जो भी दस साल बीस साल से मैयत कर्मचारी को अनुदान बोलकर दो बीस हज़ार दस हज़ार रुपये देते थे आज की गिरानी के हिसाब से आज की महंगाई के हिसाब से हम वो दस दस हजार को बढ़ा के जो बीस साल से नहीं बढ़ा तो आज हम उसको पच्चीस हजार रुपये करें शुभ विवाह के लिए हम जो कर्मचारियों को लोन देते थे उसमें लेडीज को देते थे मतलब लड़की की शादी के लिए लोन दिया जा रहा था लड़की की शादी अब हमने इसमें लड़के के भी शादी के लिए लोन दे रहे हैं तो, तो लड़के की शादी कोई फोकट होने वाली नहीं है जहाँ लड़की को देते तो उसमें भेदभाव नहीं लड़का लड़की वो भी हो गया फिर हम जो है तो न्यू कर्मचारी जो है हमारे पास एडमिट होंगे हम तो इसमें सोसाइटी में उनको पहला लोन हम दो लाख के करीब करीब देंगे उनके पचास हज़ार शेयर जो है तो भरा के उनको दो लाख रुपए लोन देंगे और उनकी भी शादी अगर है न्यू कमर्स बच्चे जो आज ज्वाइन हुए लाड़ के समिति में अनुपम पद्धति पर जो भी बच्चे शादी हुए अनमेरिड अनमेरिड बच्चे उन लोगों को भी हम जो है तो दो लाख रुपये लोन देंगे शादी के लिए कि भी उनके भी देंगे तो हमारी मेन उद्देश्य जो परिवर्तन पैनल का मेन उद्देश्य है कि कर्मचारी का विकास हो कर्मचारी बढ़े कर्मचारी को फायदा हो सोसाइटी सौ करोड़ करके भी मेरे कर्मचारी को रुपया नहीं मिलता है तो वो सोसाइटी बढ़ा के मेरे को उससे कोई फायदा नहीं सोसाइटी आज नहीं कल हमको सबको छोड़ के जाना है सब कर्मचारी रिटायर्ड होने वाले हैं आने आने वाले नवे हैं सोसाइटी जितनी भी बढ़ेंगे मगर कर्मचारी का फायदा कहाँ हो रहा उस तरीके से हम पैनल तैयार करें हैं परिवर्तन हम यही चाह रहे हैं और हमारे पूरे पुरुष मजदूर भाइयों से मेरी गुजारिश है कि आप लोग जो है तो पैनल परिवर्तन पैनल का निशानी सीटी है एक बार सीटी को परिवर्तन तक ओट देकर देखिए यह आपके विकास के लिए अच्छा है आपके बच्चों आने वाले बच्चों के लिए सबके लिए अच्छा है पन्ना हजार रुपये भेजने चाहिए काम पूर्ण आम सॉफ्टवेयर बनाना पूर्ण डिजिटल है क्या सॉफ्टवेयर नहीं है डिजिटल काम नहीं आणि या अगोदर चेकद्वारे आमचं पूर्ण पेमेंट जात होतं अध्यक्षाची उपाध्यक्षी सही असे होत त्याच्यानंतर चेक त्याचा चेक मिळत होता त्याला बँकेत जावं लागत होतं ते त्याचा एवढा वेळ न वाया जाता त्याला डायरेक्ट थेट आम्ही अकाउंटमध्ये पैसे जमा करणार आहोत त्याचा ऑनलाईन फॉर्म भरणार आणि ऑनलाईन पैसे त्याला आम्ही टाकणार आहोत तर अशा पद्धतीचं आमचं सर्व काही नियोजन आहे तर या अशा पद्धतीचं आमच्या पॅनलला सर्वांनी सहकार्य करून प्रचंड मतांनी विजयी करावं ही आमची सर्वांना विनंती मी मोहम्मद सालेत परिवर्तन पॅनल मधून उमेदवारी दाखल केलेली आहे आणि परिवर्तन पॅनल बनवण्याचा मेन उद्देश आणि हेतू असा आहे की आमच्या त्यांच्या गरजेनुसार तोडीस आणि लवकर कर्ज मिळावं या हेतून हे प्रयत्न चालू आहे लोक बँकेमध्ये चक्र मारतात त्यांना वेळेवर कर्ज मिळत नाही सीबीचा इश्यू येतो त्यामुळे आम्ही हे सरळ आणि सोपी प्रक्रिया करण्याकरता हे पॅनल उभं केलेलं आहे सर्व कर्मचाऱ्यांनी या पॅनलला समाधान करून स्वतःचे विकास करून घ्यावे